हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। हेलो दोस्तों, वॉशिंग मशीन की रिपेयरिंग सीरीज में आज हम नई वीडियो लेके आए हैं। कुछ प्रॉब्लम कर रही थी हमारी वॉशिंग मशीन, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर करूं। काफ़ी टाइम से लॉकडाउन चल रहा था तो कुछ वीडियो भी नहीं हो पाई है और थोड़ा अपने में भी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। आज ये प्रॉब्लम वॉशिंग मशीन की एक नई अपने सामने आई है जिसको मैं आप लोगों को बतलाता हूँ, देखिएगा। योगोन की वॉशिंग मशीन है अपनी। इसमें मैंने आपको पहले इसका क्लियर करके सब साफ करके बतलाया था। आज मैं आपको इसमें जो नई प्रॉब्लम आ रही है उसके बारे में बताता हूँ। जैसे ही हम इसको चालू करते हैं तो चालू होने के बाद इसमें एक अलग सी वॉइस बन रही है जो कि नहीं बनना चाहिए, कंटिन्यू चलना चाहिए। बाकी अभी मैं आपको चला के बताता हूँ, देखिएगा, सुनिए। ये गट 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 आवाज आ रही है। ये गटगट की आवाज नहीं आना चाहिए इसके अंदर, कंटिन्यू साउंड आना चाहिए एक जैसा। गट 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 अच्छी आवाज है। तो हम इसको चेक करते हैं, देखिए क्या प्रॉब्लम है इसके अंदर। प्रॉब्लम क्या है कि आप छोटे मोटे काम अगर घर पे नहीं करेंगे तो बहुत खर्चा बैठ जाता है। थोड़े बहुत काम घर पे करा करें, अच्छा रहता है, उससे अपने को भी नॉलेज बढ़ता है। पीछे से इसको बैग से खोल लेते हैं, लॉक रहते हैं, इनको पुश फिट रहते हैं। आप इनको दबाएंगे तो आराम से खुल जाएंगे। नॉर्मल आप जब भी देखेंगे तो क्या होता है इसके अंदर की इस तरीके की वॉइस आना, मतलब मोटर बेल्ट वगैरह से प्रॉब्लम हो सकती है। मैंने पहले आपको इसको क्लीन करने के लिए बतलाया था, आप लोगों ने क्लीन कर ही ली होगी। कभी कभी इसमें भी कचरा फंस जाता है, वो भी मैं आपको बतलाऊंगा। अभी अपन इसका बेल्ट चेक करते हैं। देखिए इसमें बेल्ट लगा हुआ है अंदर, ये बेल्ट है, ये यहाँ से इस मोटर में लगा हुआ रहता है। हम इसको पहले चेक करते हैं इसमें कोई प्रॉब्लम है क्या। फ्री चल रही है अपनी ऐसे, तो इसको उतारते हैं। इसको उतार कर देखो, उतारने के लिए इसको नीचे की तरफ दबाएं और ये घुमाएं। इजी है, बेल्ट बाहर आ जाएगा। बेल्ट अपना ये देखिए, ये टूट गया। ये टूट जाने की वजह से साउंड कर रहा था। ये जब उसमें मशीन पे चलता है तो गट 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 आवाज करता है। अगर ये जुड़ा और रहेगा तो कंटिन्यू एक ही वॉइस में चलती है मशीन। और इसका नंबर देखते हैं हम। वीडियोकॉन की वॉशिंग मशीन है, इसमें नंबर नॉर्मल आपको ये नंबर से मिल जाएगा। ये 25 LA 688 से आएगा ये। तो हम इस नंबर के हिसाब से देखिए, इसका ये ओरिजिनल जो है WM 25 LA 688, यही नंबर इसके ऊपर भी देखिए। WM 25 LA 688 सेम नंबर है दोनों पर। तो इस नंबर से बेल्ट ला सकते हैं अपन मार्केट से। अगर अपन लोकल लेने जाएंगे तो ऐसे और भी मिल जाते हैं डुप्लीकेट, वो 60-70 रुपये 60-50 रुपये में देते हैं, और ये आपको 80 रुपये में मिला है। आप अगर अच्छी जगह पे रहते हैं सिटी में तो आपको हो सकता है होलसेलर से और भी कम में मिल जाए। बाकी नॉर्मल जो कंपनी वगैरह जैसे इसमें लिखा हुआ व्हील होल्ड, उसी तरीके से इसमें भी सेम टू सेम ले आए कंपनी का, तो कोई भारी नहीं पड़ता है। अभी आप किसी चेंज करवाने को जाएंगे तो 300-400 रुपये इसके ले ही सकता है नॉर्मल, और ज़्यादा भी ले सकता है। तो आप इसको लेके आए और देखो, अपन इसको खोलते हैं। इसको अपन खोल के देखते हैं। यही आया है बराबर 25 से। तो ये दिख भी अच्छा रहा, क्वालिटी भी अच्छी है इसकी। लोकल में थोड़ा सा क्वालिटी डाउन आएगा, सर्विस कम देगा वो, ये ठीक है इसके अंदर।
तो आराम से 7-8 साल निकाल सकता है एक बार, अगर अपन इसको 80 रुपये में डाल देते तो कोई भारी नहीं पड़ता है। चलो अब मैं इसको लगाना बताता हूँ आप लोगों को। अब इसको अपन लगाते हैं और उसके बाद साउंड सुनते हैं कैसा आता है। ये लगा के बताता हूँ, देखना। इसको वापस नीचे की तरफ डालेंगे अपन। वापस लगाने के लिए भी इसको पहले इसमें मोटर में, अपनी जो मोटर है इसमें लगाएं। मोटर में इसको लगाने के बाद ये इधर से चढ़ जाएगा। इसके बाद इसको धीरे से इसके अंदर डालकर वापस से इसी तरह से पकड़कर इसको राउंड चलाएं। उतर गया है। इसको बेल्ट को मोटर पे चढ़ाने के बाद जिस तरीके से अपन ने इसको इधर से उतारा था उस तरफ से, तो ये अंदर हाथ डाल के इसको उस साइड से पकड़ लें और उस साइड से पकड़ कर इसको बराबर लेवल मिलाते हैं। ये बिल्कुल इजी में चढ़ जाएगा और मोटर भी फ्री चल जाएगी आपकी। ऐसा नहीं कि बहुत टाइट हो जाएगा। ये लोकल अगर अपन लाएंगे तो ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। बिल्कुल बराबर बैठ गया है। हाँ, कहीं लूज भी नहीं है, बराबर है, रबर है, बिल्कुल बढ़िया। क्या है कि इसके अंदर जो स्लॉट होता है यहाँ पे एडजस्टमेंट करना बड़ा मुश्किल बन जाता है। ये सब फिक्स आता है, इसको आप एडजस्ट कर सकते हैं, खसका सकते हैं थोड़ा सा। बाकी जो कंपनी से जो फिट आया है जिस जगह पे, वहाँ पे आप रखेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। सही चीज़ उपयोग करेंगे तो सर्विस अच्छी मिलेगी। अब अपन इसको चला कर देखते हैं एक बार। काम तो करते रहना चाहिए, कुछ भी चेक करते रहें, डरने की ज़रूरत नहीं। क्या होता है ज़्यादा ये है कि जो कॉस्ट आपकी बाहर मजदूरी में लग रही है उससे तो आप घर में कुछ करेंगे तो मालूम पड़ ही जाएगा क्या है। और मिस्टेक्स को समझने की कोशिश भी करें। ऐसा नहीं कि कुछ भी हुआ और झट से अपन गए, ला भैया मैकेनिक बुला लिया, उससे काम करा लिया। समझें किसी भी काम को, क्यों आवाज़ कर रही है, क्या हो रहा है, चेक करें, है ना। अब अपन इसको चला के देखते हैं। तो इसको चला कर देखते हैं अपन। इसको स्टार्ट करते हैं। देखो अब साउंड चेंज आ गया होगा। देखो बेल्ट छोड़ नहीं रहा, एक जैसे चल रही है, कंटिन्यू लंबी चाल चल रही है। टार को बराबर जो बनना चाहिए वो टार को भी बन रहा है, ऐसे एकदम झटके के साथ उठ रही कर रही है। तो इस तरह से सही चीज डालने का ये फायदा होता है। तो दोस्तों मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आया होगा ये सब, और अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। और कोई समस्या आपकी वॉशिंग मशीन को लेकर हो तो मुझे बताइएगा। थैंक यू।